Hello students, so today I have chosen this topic, ठीक है? आज मैंने ये topic चुना, capacitance and capacitors, and ये topic से कुछ MCQ देखेंगे, ठीक है? और कुछ assertion reasoning जो CBSE student के लिए फायदेमंद होगा, ठीक है? तो चलते हैं, time को बर्बाद ना करके start करते हैं। तो हमारा first question है, so ये लो तुम्हारा first question और ये लो तुम्हारा timer start हो गया, बताओ क्या होगा? The basic principle of capacitance, okay? The basic principle of capacitance. Very easy question. Basic principle of capacitance, okay? Option A, Q proportional to V. Option B, Q proportional to V to the power minus 1. Option C, Q proportional to C. C means capacitance. And option D, Q proportional to V square. V is the potential difference across the capacitor. So, और ये तुम्हारा टाइम बचा है 2 सेकेंड और खत्म हो गया तुम्हारा टाइम, ठीक है? तो पहले देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को। करेक्ट ऑप्शन क्या है? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, ओके? Q proportional to V, this is the basic principle of capacitance. Charge stored on a capacitor is directly proportional to the potential difference across the capacitor. And then, if you remove proportionality sign, then a constant comes. That constant is called capacitance, okay? That constant is called capacitance, ठीक है? ये capacitance किसके ऊपर depend करता है? Shape and size के ऊपर depend करता है. Shape, size and the material. Shape and size, that means whether it is parallel plate capacitor, whether it is cylindrical capacitor, whether it is spherical capacitor, okay? And the material, one term will be there, epsilon zero. Epsilon zero comes from the material part. If it is epsilon zero, that means air is there in between the two plates. If any other material is there, dielectric material is there, then one constant, dielectric constant will come, that is K. Okay. So basic principle हो गया Q is directly proportional to V. ठीक है? ठीक है. चलते हैं next question में. ये लो तुम्हारा next question. बताओ. और ये लो तुम्हारा timer start कर देते हैं. ये लो तुम्हारा timer start हो गया. So capacity of a parallel plate capacitor varies directly as nth power of the distance between the plates. The value of n is. Capacity of a parallel plate capacitor varies directly as nth power of the distance between the plates. The value of n is. Tell the value of n क्या होगा? Value of n क्या होगा? बताओ. तो टाइम अप हो गया, पहले देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को। करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी। करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, दिस इज द करेक्ट ऑप्शन। तो देख लेते हैं एक बार ऑप्शन को, क्या होता है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के लिए। कैपेसिटेंस सी इक्वल टू एप्साइलन जीरो ए बाई डी, राइट? एप्साइलन जीरो ए बाई डी। Now parallel plate capacitor varies directly as the nth power of the distance. So varies directly बोला है, तो d को ऊपर ले जाओ, so d to the power minus 1 हो गया। अगर epsilon 0 और a को constant ले लेते तो क्या हो जाएगा? C is directly proportional to d to the power minus 1, right? So varies directly as nth power. So n क्या हो गया? N हो गया minus 1. N क्या हो गया? N हो गया minus 1. तो ये है हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है? ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन और ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया। बताओ, अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, अगेन अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर विथ ऑयल बिटवीन द प्लेट्स वेयर के इक्वल टू 2 दिया हुआ है, ठीक है? डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट फॉर ऑयल 2 दिया हुआ हैज कैपेसिटेंस सी। जब ऑयल है तब कैपेसिटेंस है सी। If the oil is removed, the capacitance of the capacitor becomes, और ये तुम्हारा टाइम बचा है 5 सेकेंड, 4 सेकेंड, 3 सेकेंड, और देखते देखते हो गया तुम्हारा टाइम खत्म। तो पहले देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है? तो देख लेते हैं एक बार डायग्राम के हिसाब से। सो ये है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, यहाँ पे ऑयल है, ऑयल का डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट के इक्वल टू 2 दिया हुआ है, ठीक है? तो सपोज दोनों प्लेट के बीच जो डिस्टेंस है वो डी, और एरिया को मान लेते हैं ए, ठीक है? तो यहाँ पे जो कैपेसिटेंस सी दिया हुआ है सी, सो सी क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा के एप्साइलन जीरो ए बाय डी, ठीक है?
नाउ के तो 2 दिया हुआ है, सो 2 एप्सिलॉन 0 ए बाय डी। अब क्या किया, अब ऑयल को रिमूव कर दिया, रिमूव, ऑयल इज रिमूव्ड, ऑयल इज रिमूव्ड मींस वैक्यूम, ओके, वैक्यूम, फॉर वैक्यूम क्या होता है, के इक्वल टू 1 होता है, अदर थिंग्स आर कॉन्स्टेंट, अदर थिंग्स आर नॉट चेंजिंग, डी वही है, एरिया भी वही है, ठीक है, सिर्फ ऑयल को रिमूव कर दिया, तो क्या हो जाएगा सी प्राइम, अब तो के 1 है, 1 हो जाएगा तो एप्सिलॉन 0 ए बाय डी हो जाएगा सिर्फ। नाउ एप्सिलॉन 0 ए बाय डी का वैल्यू क्या है, यहाँ से एप्सिलॉन 0 ए बाय डी का वैल्यू निकाले तो क्या मिलेगा, सी बाय 2, 2 को इधर ले आओ, सी बाय 2 हो जाएगा, राइट, सी बाय 2 हो जाएगा, सो ये क्या हो गया, सी बाय 2, सो करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, सी बाय 2, ठीक है, ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन और ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया, ठीक है, ठीक है। इन अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, इन अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर द कैपेसिटी इंक्रीजेस इफ, चार ऑप्शन दिया हुआ है, एरिया ऑफ द प्लेट इज डिक्रीज देन कैपेसिटर्स कैपेसिटेंस इंक्रीज होगा, एरिया ऑफ द प्लेट इज इंक्रीज्ड तब कैपेसिटेंस इंक्रीज होगा, डायलैक्ट्रिक कॉन्स्टेंट डिक्रीजेस देन कैपेसिटेंस इंक्रीज होगा, या डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट इंक्रीजेस देन कैपेसिटेंस इंक्रीज होगा, और ये तुम्हारा टाइम बचा है, हो गया तुम्हारा टाइम खत्म। तो पहले देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, एरिया ऑफ द प्लेट इज इंक्रीज्ड। सो यहाँ पे भी वही फॉर्मूला, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर बोला है, राइट, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, सो सी इक्वल टू ले लो एप्सिलॉन 0 ए बाय डी, ठीक है, सी इक्वल टू एप्सिलॉन 0 ए बाय डी, ठीक है। तो चार ऑप्शन को देखो, एरिया ऑफ द, सो सी इज फ्रॉम हियर वी कैन कंक्लूड टू पॉइंट्स, सी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ए, अगर एरिया को इंक्रीज किया जाए तो कैपेसिटेंस भी इंक्रीज होगा, और दूसरा ऑप्शन है, दूसरा पॉइंट है, सी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डी, ठीक है, अगर डी को इंक्रीज किया जाए, डी को इंक्रीज किया जाए तो सी डिक्रीज होगा, डी को डिक्रीज किया जाए तो सी इंक्रीज होगा, ठीक है। तो चार ऑप्शन को देख लेते, एरिया ऑफ द प्लेट इज डिक्रीज्ड, नहीं, एरिया इंक्रीज होगा तभी इंक्रीज होगा, तो ये ऑप्शन तो नहीं हो सकते। बी ऑप्शन, एरिया ऑफ द प्लेट इज इंक्रीज्ड, एरिया इंक्रीज होगा तो सी इंक्रीज होगा, और यहाँ पे कैपेसिटी इंक्रीजेस बोला है तो ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। और दो ऑप्शन को देख लेते, डायलैक्ट्रिक कॉन्स्टेंट डिक्रीजेस, डायलैक्ट्रिक कॉन्स्टेंट को ले लेते हैं यहाँ पे के एप्सिलॉन 0 ए बाय डी, ओके, नाउ सी इज ऑल्सो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू के, ओके, दैट मीन्स इफ वी इंक्रीज के सी विल इंक्रीज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, सो डायलैक्ट्रिक कॉन्स्टेंट डिक्रीजेस, नो, गलत हो गया। और चार डी ऑप्शन क्या है, डायलैक्ट्रिक, डी ऑप्शन क्या है, डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट इंक्रीजेस, डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट इंक्रीज होगा तो सी डिक्रीज होगा, इंक्रीज नहीं होगा, तो ये भी गलत है, तो करेक्ट ऑप्शन है ये, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन और ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया। अब बताओ, अ पैरेलल प्लेट एयर कैपेसिटर इज चार्ज्ड टू अ पोटेंशियल डिफरेंस वी वोल्ट आफ्टर डिस्कनेक्टिंग द चार्जिंग बैटरी द डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स ऑफ द कैपेसिटर इज इंक्रीज्ड बाय यूजिंग इंसुलेटिंग हैंडल एज अ रिजल्ट द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द प्लेट्स क्या होगा। चार ऑप्शन, बिकम जीरो, डिक्रीजेस, इंक्रीजेस, डज नॉट चेंज, और ये तुम्हारा टाइम बचा है 6 सेकेंड, 5 सेकेंड, 4 सेकेंड, 3 सेकेंड, टिक टॉक टिक टॉक, हो गया खत्म, ठीक है, हो गया खत्म। तो देख लेते हैं पहले इसको कैसे सॉल्व किया जाए। तो पहले करेक्ट ऑप्शन को देख लेते हैं, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, इंक्रीजेस, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे क्या बोला, पहले चार्ज किया, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर इज चार्ज्ड टू अ पोटेंशियल वी, आफ्टर दैट बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दिया, ठीक है। सो पहले एक पैरेलल प्लेट, ये एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, इसको चार्ज किया, दैट मीन्स इसको चार्ज किया तो इसको बैटरी के साथ कनेक्ट करो, कितना पोटेंशियल से, वी पोटेंशियल से चार्ज किया, तो यहाँ पे प्लस आ गया, यहाँ पे माइनस आ गया। उसके बाद क्या किया, ये बैटरी को रिमूव कर दो, डिस्कनेक्टिंग द चार्जिंग बैटरी, सो बैटरी को रिमूव कर दो, ठीक है, बैटरी को रिमूव कर दिया तो ये बचा है, ओनली ये बचा है, ठीक है। अच्छा, अब है नाउ द डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स ऑफ द कैपेसिटर इज इंक्रीज्ड व्हेन वी आर चार्जिंग अ बैटरी, ठीक है, उसके बाद बैटरी को रिमूव करो, तब क्या होगा, ये जो चार्ज है क्यू, ठीक है, यहाँ पे प्लस क्यू, यहाँ पे माइनस क्यू, ये जो चार्ज है ऑन द कैपेसिटर ये चेंज नहीं होगा, ओके, क्यू रिमेन्स अनचेंज्ड, ये चेंज नहीं होगा, क्यू रिमेन्स अनचेंज्ड, ठीक है।
अच्छा, इसके बाद सेपरेशन बिटवीन द प्लेट इज इंक्रीज. सो सपोज सेपरेशन बिटवीन द प्लेट इज इंक्रीज मीन्स इट विल लुक लाइक सपोज लाइक दिस. डिस्टेंस इंक्रीजेस. नाउ इफ डिस्टेंस इंक्रीजेस देन व्हाट विल हैपन? सी इक्वल टू एप्सिलॉन जीरो ए बाई डी. इफ डिस्टेंस इंक्रीजेस देन व्हाट विल हैपन? सी इन दिस केस सी विल डिक्रीज. ठीक है, इन दिस केस सी इज डिक्रीजिंग. नाउ व्हाट विल बी द पोटेंशियल डिफरेंस? सो क्यू इज नॉट चेंजिंग, सो आवर इक्वेशन क्यू इक्वल टू सी वी. दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन व्हेन सी वाज सी. ओके, नाउ दिस चार्ज, इफ वी वांट टू कीप दिस चार्ज कांस्टेंट, ओके चार्ज कांस्टेंट, नाउ सी प्राइम वी प्राइम, व्हेन यू आर इंक्रीजिंग द डिस्टेंस देन सी इज डिक्रीजिंग, दैट मीन्स सी प्राइम विल बी लेस देन सी. ओके, दिस सी प्राइम विल बी लेस देन सी. नाउ टू कीप दिस चार्ज कांस्टेंट, द मल्टीप्लीकेशन ऑफ दिस टू क्वांटिटी कांस्टेंट, वी हैव टू इंक्रीज v prime, right? We have to increase v prime. V prime को increase करना होगा. C decrease हो गया, Q decrease हो गया, क्योंकि distance between the plate को increase कर दिया, इसीलिए C decrease हो गया. C decrease हो गया तो potential difference को बढ़ना चाहिए, तभी तो वो दोनों का multiplication C prime v prime जो multiplication है that is total charge, वो charge constant रहेगा, क्योंकि ये तो charge करके battery को remove कर दिया. Okay, charge कहीं पे जाने नहीं पाएगा, चार्ज तो वहां पे ही रह जाएगा, प्लेट के ऊपर ही रह जाएगा. ठीक है, तो भी को इंक्रीज करना होगा. सो द एज अ रिजल्ट द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द प्लेट्स क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा. ठीक है, एज अ रिजल्ट द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द प्लेट्स क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा. ठीक है, समझ में आया? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में. ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया. ठीक है, अ कैपेसिटर, a capacitor has some dielectric between its plates and the capacitor is connected to a DC source. Then battery now disconnected and dielectric is removed. Tab kya hoga? Voltage will decrease, capacitance will increase, electric field will increase, energy stored will decrease. Batao, 7 second, 6 second, 5 second, 4 second, 3 second, 2 second, 1 second ho gaya tumhara time khatam. पहले देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को. करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, इलेक्ट्रिक फील्ड विल इंक्रीज. करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, इलेक्ट्रिक फील्ड विल इंक्रीज. ठीक है, एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं. ठीक है, अच्छा ये तो तुम लोग को पता है कि अगर एक कैपेसिटर को चार्ज किया जाए, कोई एक बैटरी से चार्ज किया जाए, ठीक है, उसके बाद बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दो. यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव आ गया, चार्ज क्यू क्यू. बैटरी को डिस्कनेक्ट करने के बाद अगर डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट किया जाए, कोई डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट किया जाए, तब क्या होता है? ये शायद तुम सभी लोगों को पता है. तब क्या क्या होता है? चार्ज तो कॉन्स्टेंट होगा, लिख लेते हैं क्या क्या होता है. चार्ज कॉन्स्टेंट रहेगा. ठीक है, कैपेसिटेंस विल ऑलवेज इंक्रीज बिकॉज डायलेक्ट्रिक, वी आर इंसर्टिंग डायलेक्ट्रिक, सो कैपेसिटेंस विल इंक्रीज. ओके, कैपेसिटेंस इंक्रीजेस. ओके, नाउ इफ कैपेसिटेंस इंक्रीजेस देन वी शुड डिक्रीज. ओके, बिकॉज चार्ज इज कॉन्स्टेंट, कैपेसिटेंस इज इंक्रीजिंग, सो वी शुड डिक्रीज. सो वी डिक्रीजेस. हाउ? वी बाई के. वी डिक्रीजेस मीन्स इलेक्ट्रिक फील्ड विल ऑल्सो डिक्रीजेस. ओके, इन द सेम वे ई बाई के. ओके, एनर्जी ऑल्सो डिक्रीजेस, पोटेंशियल एनर्जी इन द सेम वे यू बाई के. तो यहाँ पे पहले ही डायलेक्ट्रिक था. ठीक है, डायलेक्ट्रिक पहले से ही था, यहाँ पे बाद में डायलेक्ट्रिक को इंसर्ट नहीं किया, पहले से डायलेक्ट्रिक था. डायलेक्ट्रिक था पहले से, उसके बाद उसको चार्ज किया. ठीक है, उसके बाद डिस्कनेक्ट किया, उसके बाद डायलेक्ट्रिक को रिमूव किया. ये जो चार पॉइंट लिखा, ये था बैटरी को डिस्कनेक्ट करने के बाद डायलेक्ट्रिक को इंसर्ट करें तब क्या क्या होगा. अब अगर डायलेक्ट्रिक को भी रिमूव कर दिया जाए, डायलेक्ट्रिक को भी रिमूव कर दिया जाए, तो क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे जो पॉइंट है इसका रिवर्स हो जाएगा. सी इंक्रीजेस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? यहाँ पे हो जाएगा सी डिक्रीजेस. ओके, अगर डायलेक्ट्रिक को रिमूव किया जाए आफ्टर चार्जिंग, वी आर डिस्कनेक्टिंग बैटरी एंड वी आर रिमूविंग द डायलेक्ट्रिक. भी डिक्रीज कर रहा था उस कंडीशन में, तो इस कंडीशन में क्या हो जाएगा? भी इंक्रीज कर जाएगा. इलेक्ट्रिक फील्ड भी डिक्रीज कर रहा था, तो इस कंडीशन में इलेक्ट्रिक फील्ड भी इंक्रीज कर जाएगा. ठीक है, तो इसीलिए क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रिक फील्ड विल इंक्रीज. अदर ऑप्शन को देखो, वोल्टेज विल डिक्रीज, नहीं, वोल्टेज तो इंक्रीज होगा, तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा.
कैपेसिटेंस विल इंक्रीज, नहीं कैपेसिटेंस डिक्रीज होगा, डाइलेक्ट्रिक को रिमूव कर रहे हो तो कैपेसिटेंस ऑब्वियसली डिक्रीज होगा। एनर्जी स्टोर्ड विल डिक्रीज, एनर्जी का फॉर्मूला भी लिख देते हैं। सो यू एनर्जी भी डिक्रीज होता था अगर डाइलेक्ट्रिक को बाद में इंसर्ट किया जाए, तो डाइलेक्ट्रिक को अगर पहले से ही रख के बाद में रिमूव किया जाए तो पोटेंशियल एनर्जी भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे दिया हुआ है एनर्जी स्टोर्ड विल डिक्रीज, नहीं होगा, ठीक है। तो ये है पॉइंट और इसका एक्सप्लेनेशन, ठीक है। इस तरह से याद रखो, इस तरह से दिमाग में रखो, डाइलेक्ट्रिक इंसर्ट करोगे बाद में इंसर्ट करोगे तो क्या क्या होता है वो तो तुम लोगों को पता है। अगर डाइलेक्ट्रिक पहले से है, चार्ज किया, बैटरी को रिमूव किया एंड उसके साथ डाइलेक्ट्रिक को भी रिमूव किया तो क्या क्या होगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन और ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7, टू स्फेरिकल कंडक्टर्स ईच कैपेसिटी सी, दोनों का दोनों ही कैपेसिटी सी है, चार्ज टू पोटेंशियल वी एंड माइनस वी, दे आर देन कनेक्टेड बाई मीन्स ऑफ ए फाइन वेयर द लॉस ऑफ एनर्जी इज, टू सी वी स्क्वायर, सी वी स्क्वायर, हाफ सी वी स्क्वायर, जीरो। और ये तुम्हारा टाइम बचा है 5 सेकेंड, 4 सेकेंड, 3 सेकेंड, 2 सेकेंड और हो गया तुम्हारा टाइम्स अप, ठीक है बच्चों। एक बार देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को, उसके बाद एक्सप्लेनेशन भी देख लेंगे। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी सी वी स्क्वायर, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी सी वी स्क्वायर, द लॉस ऑफ एनर्जी सी वी स्क्वायर। कैसे, टू स्फेरिकल कंडक्टर, दोनों का दोनों ही कैपेसिटेंस कितना है, कैपेसिटी सी दिया हुआ है, ले लो ये कैपेसिटर स्फेरिकल कैपेसिटर, ये भी एक स्फेरिकल कैपेसिटर सी। इसको पॉजिटिव पोटेंशियल से चार्ज किया तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा एंड ये जो फॉर्मूला है क्यू इक्वल टू सी भी, इसके हिसाब से ही चार्ज आएगा। अगर सी भी दोनों ही सेम है, वैल्यू वाइज तो दोनों ही सेम है, भी वन इज पॉजिटिव, ये इसको पॉजिटिव पोटेंशियल से चार्ज किया, इसको नेगेटिव पोटेंशियल से चार्ज किया, तो इस स्फीयर के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, कितना, क्यू, क्यू इक्वल टू सी भी क्यू, ठीक है, कितना चार्ज आएगा क्यू। और इसको नेगेटिव पोटेंशियल से चार्ज किया तो इसके ऊपर कितना चार्ज आएगा, फर्स्ट ऑफ ऑल नेगेटिव, नेचर ऑफ चार्ज क्या होगा, नेगेटिव, कितना आएगा, वही तो फॉर्मूला तो सेम ही होगा सी भी, बिकॉज कैपेसिटेंस सेम, वैल्यू ऑफ पोटेंशियल सेम, बट नेचर इज डिफरेंट, सो अमाउंट विल बी सेम, नेचर विल बी डिफरेंट। नाउ ये दोनों को एक वायर से कनेक्ट कर दिया, फाइन वायर से कनेक्ट कर दिया, तो क्या होगा, चार्ज विल फ्लो फ्रॉम हायर पोटेंशियल टू लोअर पोटेंशियल, ठीक है, चार्ज विल फ्लो फ्रॉम हायर पोटेंशियल टू लोअर पोटेंशियल, इसका पोटेंशियल कितना है, वी प्लस वी, और इसका पोटेंशियल माइनस वी, सो हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरह चार्ज फ्लो होगा, ठीक है। तो ये प्लस क्यू और ये माइनस क्यू, पूरा के पूरा चार्ज ही फ्लो हो जाएगा, ठीक है, पूरा के पूरा चार्ज ही इधर से इधर हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरह फ्लो हो जाएगा, तो अल्टीमेटली टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, सो फाइनल टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो फाइनल टोटल चार्ज जीरो हो गया तो फाइनली पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, सो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। टोटल चार्ज जीरो हो गया मींस कोई पोटेंशियल नहीं रहेगा, ठीक है, स्फेरिकल कैपेसिटर के अक्रॉस कोई पोटेंशियल नहीं रहेगा, सो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, जीरो। ओके, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, हाफ सी वी स्क्वायर तुम यूज कर सकते हो, क्यू स्क्वायर बाय टू सी यूज कर सकते हो, ठीक है, क्यू हो गया जीरो तो क्यू स्क्वायर बाय टू सी हो जाएगा जीरो। और इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी कितना था दोनों का, यू आई, इसके लिए कितना था, हाफ सी वी स्क्वायर, राइट, सो हाफ सी वी स्क्वायर, इसका पोटेंशियल एनर्जी भी हाफ सी वी स्क्वायर, सो प्लस हाफ सी वी स्क्वायर, सो दोनों का पोटेंशियल एनर्जी, टोटल पोटेंशियल एनर्जी कितना हो गया, सी वी स्क्वायर, राइट। सो लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी, इनिशियल सी वी स्क्वायर एंड फाइनल जीरो, सो लॉस कितना हो जाएगा, लॉस हो जाएगा इनिशियल माइनस फाइनल, सो लॉस हो जाएगा यू आई माइनस यू एफ, सो वी विल गेट सी वी स्क्वायर, ठीक है, वी आर गेटिंग सी वी स्क्वायर, दैट मीन्स द लॉस इन एनर्जी हो जाएगा सी वी स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। आई होप तुम लोगों को समझ में आ गया ये क्वेश्चन, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये लो तुम्हारा क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है, ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया,
बताओ क्या होगा? द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन द मेटल प्लेट्स ऑफ एन आइसोलेटेड प्लेट कैपेसिटर सी हैविंग अ चार्ज क्यू एंड ए इज, इलेक्ट्रिक फोर्स दोनों प्लेट के बीच जो इलेक्ट्रिक फोर्स होता है, एक प्लेट के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, एक प्लेट के ऊपर नेगेटिव चार्ज, तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, फोर्स अप्लाई करेगा एक दूसरे के ऊपर, कूलम्स फोर्स। सो फोर्स क्या होता है? चार ऑप्शन दिया हुआ है और ये तुम्हारा टाइम हो रहा है खत्म और हो गया खत्म, ठीक है। तो पहले देख लेते हैं फोर्स क्या होता है, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है। फोर्स बिटवीन द टू प्लेट्स ऑफ ए पैरेलल प्लेट कैपेसिटर क्या होता है? एफ होता है क्यू स्क्वायर बाय टू एप्सिलॉन जीरो ए, एफ होता है क्यू स्क्वायर बाय टू एप्सिलॉन जीरो ए। तो चार ऑप्शन को देखो, लीनियरली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस बिटवीन देम, डिस्टेंस तो नहीं है यहाँ पे। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस, नो। प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ द डिस्टेंस, नो। सो ए नहीं होगा, बी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा। इंडिपेंडेंट ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट, यस, इंडिपेंडेंट ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स। पहले करेक्ट ऑप्शन को देख लेते हैं, ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन, ठीक है, ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। तो ये फोर्स को कैसे कैलकुलेट किया जाए, एफ इक्वल टू क्यू चार्ज इंटू इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से आएगा, वो दोनों प्लेट, पैरेलल प्लेट जो कैपेसिटर है वो दोनों प्लेट से इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू आएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू होता है एक प्लेट के लिए, दोनों प्लेट ऐसे हैं, ये पॉजिटिव चार्ज प्लस क्यू, ये माइनस क्यू। नाउ ये प्लेट, ठीक है, पॉजिटिव प्लेट नेगेटिव प्लेट के ऊपर कितना फोर्स अप्लाई करेगा, इसके लिए ड्यू टू पॉजिटिव प्लेट विल फाइंड इलेक्ट्रिक फील्ड एट द पोजिशन ऑफ नेगेटिव प्लेट, ड्यू टू पॉजिटिव प्लेट विल फाइंड एट द पोजिशन ऑफ नेगेटिव प्लेट, इलेक्ट्रिक फील्ड एट द पोजिशन ऑफ नेगेटिव प्लेट कितना होता है, सिग्मा बाय टू एप्सिलॉन जीरो। सिग्मा क्या है, क्या है, चार्ज डेंसिटी, सरफेस चार्ज डेंसिटी। सरफेस चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला क्या है, सिग्मा क्या होता है, सिग्मा होता है चार्ज बाय एरिया। सो यहाँ पे आ गया चार्ज बाय एरिया, सो हो गया चार्ज स्क्वायर क्यू स्क्वायर बाय टू एप्सिलॉन जीरो ए, ठीक है। ये है इस तरह से फोर्स को फाइंड किया जाए। सो दोनों पॉजिटिव प्लेट, एक पॉजिटिव प्लेट एक नेगेटिव प्लेट, एक दूसरे के ऊपर फोर्स अप्लाई करेगा, कितना फोर्स अप्लाई करेगा, इतना फोर्स अप्लाई करेगा, एफ इज इक्वल टू क्यू स्क्वायर बाय टू एप्सिलॉन जीरो ए। फाइन फाइन, समझ में आ गया, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर 9, और ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया। बताओ एन एयर फील्ड पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, ओके, ऑफ कैपेसिटेंस सी, कैपेसिटेंस सी इज चार्ज्ड बाय बैटरी ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस भी, बैटरी इज डिस्कनेक्टेड, इलेक्ट्रिक मीडियम इज इंसर्टेड, ओके, कंडीशन को अच्छे से पढ़ो। बैटरी को डिस्कनेक्ट किया, उसके बाद इलेक्ट्रिक मीडियम को इंसर्ट किया, तो क्या होगा? और ये तुम्हारा टाइम बचा है 6 सेकेंड, 5 सेकेंड, 3 सेकेंड, 2 सेकेंड, 1 सेकेंड, हो गया खत्म, ठीक है। तो चार ऑप्शन को एक बार देख लेते हैं, क्यू रिमेन्स अनचेंज्ड, सी डिक्रीजेस, सी इंक्रीजेस, भी डिक्रीजेस, क्यू इंक्रीजेस, भी डिक्रीजेस, सी डिक्रीजेस, भी डिक्रीजेस। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आफ्टर कनेक्टिंग व्हेन वी आर इंसर्टिंग डाइलेक्ट्रिक, डाइलेक्ट्रिक मीडियम को इंसर्ट कर रहा हूँ, तब कैपेसिटेंस कभी भी डिक्रीज नहीं होगा, ठीक है, कैपेसिटेंस तो इंक्रीज होगा, वी आर इंसर्टिंग डाइलेक्ट्रिक, सो कैपेसिटेंस तो इंक्रीज होगा। पहले ऑप्शन को देख लेते हैं, ऑप्शन होगा बी, कैपेसिटेंस तो इंक्रीज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो दिया हुआ है कैपेसिटेंस डिक्रीजेस, ये तो गलत हो गया, ठीक है, ये गलत हो गया पहले, ठीक। उसके बाद देखते हैं एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर को, ये एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, पहले चार्ज किया, चार्ज करने के बाद बैटरी को डिस्कनेक्ट किया, तो यहाँ पे तो चार्ज करने के टाइम यहाँ पे प्लस क्यू आ गया, यहाँ पे माइनस क्यू आ गया। उसके बाद जब ये कैपेसिटर को डिस्कनेक्ट किया बैटरी से, तब तो चार्ज का कोई पाथ नहीं रहा जहाँ से वो फ्लो करेगा, राइट, चार्ज का कोई तो पाथ नहीं रहेगा, पाथ नहीं रहेगा तो ये चार्ज फ्लो नहीं करेगा, ये चार्ज यहाँ पे रह जाएगा, ये चार्ज यहाँ पे रह जाएगा, तो चार्ज तो चेंज नहीं होगा, चार्ज तो चेंज नहीं होगा, चार्ज विल रिमेन कॉन्स्टेंट, ओके, चार्ज विल रिमेन कॉन्स्टेंट और चार्ज रिमेन्स अनचेंज, तो चार्ज चेंज नहीं होगा, चार्ज इंक्रीज नहीं होगा, डिक्रीज नहीं होगा, ऑप्शन सी भी रॉन्ग हो गया, ठीक है। और कुछ करने का जरूरत नहीं है, सी डिक्रीजेस, ये भी रॉन्ग, गलत है, तो तीनों ऑप्शन गलत हो गया, तो ऑप्शन बी राइट होगा, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं क्या क्या होता है, सी इंक्रीज करता है,
डायलेक्ट्रिक इंसर्ट करो, सी इंक्रीज करेगा किसके हिसाब से, बाय के टाइम्स, गिव हियर सी प्राइम, देन के सी हो जाएगा। पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल डिक्रीज कर जाते हैं, डिक्रीजेस कैसे, वी प्राइम इक्वल टू वी बाई के। इलेक्ट्रिक फील्ड ऑल्सो डिक्रीजेस इन द सेम वे, हाउ, ई बाई के। ओके, पोटेंशियल एनर्जी ऑल्सो डिक्रीजेस, पोटेंशियल एनर्जी ऑल्सो डिक्रीजेस कैसे, यू बाई के। ओके, जब बैटरी को पहले डिस्कनेक्ट करो उसके बाद डाइलेक्ट्रिक मीडियम को इंसर्ट करो तो फर्स्ट थिंग चार्ज कॉन्स्टेंट रहेगा, कैपेसिटेंस इंक्रीज करेगा, क्योंकि डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट कर रहा हूँ, कैपेसिटेंस इंक्रीज करेगा। ठीक है, कैपेसिटेंस इंक्रीज करेगा, याद रखना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये आईएससी स्पेसिमेन पेपर से मैंने लिया। ठीक है, ये दो मार्क का क्वेश्चन है, शायद दो मार्क का क्वेश्चन है। तो ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट कर देते हैं, बताओ तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया। थ्री कैपेसिटर्स C1, C2, C3 हियर, C1, C2, C3 आर कनेक्टेड टू 50 वोल्ट बैटरी एज शोन इन फिगर बिलो। द इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस बिटवीन पॉइंट्स ए एंड बी एंड द चार्ज ऑन C1। ठीक है, ठीक है, चलो। तो तुम्हारा टाइम बचा है 9 सेकेंड, 8 सेकेंड, 7 सेकेंड, 6 सेकेंड, 5 सेकेंड, 4 सेकेंड, और हो गया खत्म, खत्म, यस खत्म। तो क्या होगा करेक्ट ऑप्शन, पहले करेक्ट ऑप्शन को देख लो। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, 12 माइक्रोफेराड, 100 माइक्रोकूलम्ब। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस को निकालेंगे। तो ये एक मिक्स्ड कॉम्बिनेशन है, राइट, ये एक मिक्स्ड कॉम्बिनेशन है। मिक्स्ड कॉम्बिनेशन में क्या करते हैं, पहले छोटा पार्ट को देखते हैं। छोटा पार्ट क्या है, छोटा पार्ट यहाँ पे ये दोनों है, ये दोनों सीरीज में कनेक्ट है, छोटा पार्ट। सो 3 माइक्रोफेराड, 6 माइक्रोफेराड सीरीज में कनेक्ट है। सो सीरीज के लिए क्या होता है, सीरीज के लिए होता है 1 by CS = 1 by C1 + 1 by C2, लाइक दैट। यहाँ पे दो कैपेसिटर है, दो कैपेसिटर, दो रेजिस्टेंस। ठीक है, इसके लिए एक शॉर्टकट फॉर्मूला तुम यूज कर सकते हो, C1 C2 by C1 + C2। सो ये क्या हो जाएगा, 3 × 6 / 3 + 6 = 9, दैट मीन्स 2 माइक्रोफेराड। नाउ इसके जगह में, ये दोनों का जगह में क्या आ जाएगा, 2 माइक्रोफेराड। नाउ 2 माइक्रोफेराड एंड 18 माइक्रोफेराड पैरेलल में है, तो पैरेलल में है तो क्या हो जाएगा, फाइनली CS + 10, दैट मीन्स 2 + 10, दैट मीन्स 12 माइक्रोफेराड। तो ये यही है C इक्विवेलेंट। तो C इक्विवेलेंट क्या मिल गया, 12 माइक्रोफेराड। C इक्विवेलेंट क्या मिल गया, 12 माइक्रोफेराड। तो ऑप्शन बी नहीं होगा, ऑप्शन डी नहीं होगा। अब आ जाओ चार्ज में, किसके अक्रॉस, चार्ज ऑन C1। तो C1 के ऊपर चार्ज, तो C1 तो एक ब्रांच में है और C3 दूसरे ब्रांच में है, ये दोनों पैरेलल में है। तो पैरेलल में होगा तो पैरेलल पार्ट को हटा दो, ठीक है, वो नहीं चाहिए, पैरेलल पार्ट को हटा दो। पैरेलल में यही एक सुविधा है कि पैरेलल पार्ट को हटा दो, जब चार्ज निकालने के लिए बोला तो पैरेलल पार्ट को हटा दो। सीरीज पार्ट को तुम हटा नहीं सकते, पैरेलल पार्ट को हटा सकते हैं, पैरेलल को हटा दो। तो क्या बचा, C1 एंड C2, ये दोनों तो सीरीज में है, सीरीज में होगा तो इक्विवेलेंट निकालना होगा। ठीक है, यू हैव टू फाइंड इक्विवेलेंट फॉर सीरीज, ओके, इफ यू वांट टू फाइंड द चार्ज ऑन एनी कैपेसिटर प्रेजेंट इन सीरीज कॉम्बिनेशन। ओके, सो ये दोनों के लिए 3 माइक्रोफेराड 6 माइक्रोफेराड के लिए तुमको इक्विवेलेंट निकालना होगा। उसके लिए क्या मिल गया, 2 माइक्रोफेराड मिल गया पहले से, ठीक है, 2 माइक्रोफेराड मिल गया। तो अब C1 के ऊपर जितना चार्ज होगा C2 के ऊपर उतना ही चार्ज होगा, बिकॉज दे आर इन सीरीज, और ये दोनों के अक्रॉस कितना पोटेंशियल है, 50 वोल्ट। तो चार्ज कितना हो जाएगा, Q इक्वल टू सी वी, सो यहाँ पे CS × V। CS कितना है, 2 माइक्रोफेराड, V कितना है, 50, 52 कितना होता है, 100 माइक्रोफेराड। ठीक है, तो चार्ज कितना हो गया ऑन C1, 100 माइक्रोफेराड। इफ यू आर आस्क्ड चार्ज ऑन C2, ऑल्सो 100 माइक्रोफेराड, बट इफ यू आर आस्क्ड चार्ज ऑन C3, देन इट विल बी डिफरेंट। इन दैट केस रिमूव दिस पार्ट, अपर पार्ट, ओके, बिकॉज C3 इज इन पैरेलल विद C1 एंड C2। सो रिमूव C1 एंड C2, दैट कॉम्बिनेशन, दैट सीरीज कॉम्बिनेशन यू रिमूव, C1 एंड C2 का सीरीज कॉम्बिनेशन है, इसको रिमूव कर दो, बिकॉज इसके साथ तो C3 पैरेलल में है, पैरेलल में होगा, तो जिसके लिए तुमको चार्ज
जिसके लिए तुम चार्ज निकालना चाहोगे उसको छोड़कर बाकी पैरेलल पार्ट को निकाल दो। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो ऑप्शन हो गया ये 12 माइक्रोफेराड, 100 माइक्रोफेराड, ये भी नहीं होगा, यहाँ पे 150 माइक्रोफेराड दिया हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अच्छा, ये तो असर्शन रीजन, तो देख लेते हैं एक बार, ले लो एक बार, ट्राई कर लो। ठीक है, ये तुम्हारे टाइमर स्टार्ट कर दिया। असर्शन रीजन दोनों स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ो, ठीक है, उसके बाद एक बार ट्राई कर लो, उसके बाद देखेंगे एक्सप्लेनेशन। सो 19 सेकंड बचा है। अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर इज कनेक्टेड अक्रॉस बैटरी थ्रू अ की। अ डाइलेक्ट्रिक स्लैब ऑफ के इज इंट्रोड्यूस्ड बिटवीन द प्लेट्स। द एनर्जी व्हिच इज स्टोर्ड बिकम्स के टाइम्स। यहाँ पे बैटरी को रिमूव करने का बात नहीं किया। 6 सेकंड बचा है, 5 सेकंड बचा है, 4 सेकंड बचा है, 3 सेकंड, 2 सेकंड, हो गया खत्म। ठीक है, तो पहले एक बार देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। तो एक्सप्लेनेशन क्या होगा? अच्छा, अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर इज कनेक्टेड अक्रॉस बैटरी थ्रू की, देन इट इज रिटन अ डाइलेक्ट्रिक स्लैब इज इंसर्टेड बिटवीन द प्लेट्स। यहाँ पे बैटरी रिमूव करने का बात नहीं किया, तो बैटरी कनेक्ट ही है, बैटरी कनेक्ट ही है। ठीक है, ये यहाँ पे बैटरी कनेक्ट ही है, बैटरी को रिमूव नहीं किया। ठीक है, तो बैटरी कनेक्ट है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज। उसके बाद क्या किया, यहाँ पे डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट कर दिया, डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट कर दिया डाइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट के। तो बैटरी कनेक्ट रहेगा तब क्या होगा, तब चार्ज चेंज हो जाएगा, तब चार्ज सेम नहीं रहेगा। बैटरी कनेक्ट रहेगा और डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट किया तो चार्ज सेम नहीं रहेगा, चार्ज चेंज हो जाएगा। ओके, चार्ज विल चेंज। यहाँ पे क्या सेम रहेगा, यहाँ पे ये वैल्यू सेम रहेगा, वी विल रिमेन सेम, एंड इफ वी रिमेन सेम, ई विल ऑल्सो रिमेन सेम। ओके, वी रिमेन सेम, देन ई विल ऑल्सो रिमेन सेम। ठीक है, ठीक है, कैपेसिटेंस तो इंक्रीज करेगा, कैपेसिटेंस विल इंक्रीज बिकॉज वी आर इंसर्टिंग डाइलेक्ट्रिक, कैपेसिटेंस विल इंक्रीज। ठीक है, एनर्जी क्या होगा, तो एनर्जी पहले बिफोर इंसर्टिंग डाइलेक्ट्रिक हाफ सी वी स्क्वायर, आफ्टर इंसर्टिंग डाइलेक्ट्रिक क्या हो जाएगा, हाफ सी प्राइम वी स्क्वायर। नाउ सी प्राइम तो इंक्रीजिंग, हाउ मच टाइम इट विल इंक्रीज, बाय के टाइम्स सी प्राइम हो जाएगा के सी। ठीक है, सी प्राइम इंक्रीज कर जाएगा बाय के टाइम्स, सो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, हाफ के सी वी स्क्वायर। सो हाफ सी वी स्क्वायर इज ई, नाउ हाफ के सी वी स्क्वायर विल बी हाउ मच, के इंटू ई। सो एनर्जी इज इंक्रीजिंग बाई के टाइम्स, तो ये तो ठीक है, एसर्शन ठीक है, एसर्शन ठीक है। ठीक है, रीजन क्या दिया हुआ है, द सरफेस डेंसिटी ऑफ चार्ज ऑन द प्लेन रिमेन्स कॉन्स्टेंट। ये गलत है, चार्ज तो इंक्रीज करेगा, इस केस में चार्ज इंक्रीज करेगा तो सरफेस डेंसिटी ऑफ चार्ज विल ऑल्सो इंक्रीज। सरफेस डेंसिटी ऑफ चार्ज क्या होता है, सिग्मा, सिग्मा क्या होता है, क्यू बाय ए। अगर चार्ज इंक्रीज करेगा ऑन द प्लेट देन सरफेस डेंसिटी भी इंक्रीज करेगा, इट विल नॉट रिमेन कॉन्स्टेंट। सो ये रीजन रॉन्ग है, द असर्शन इज करेक्ट, रीजन इज इनकरेक्ट, सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट ऑप्शन। ठीक है, ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया, बताओ क्या होगा, एक बार ट्राई करो। अ डाइलेक्ट्रिक इज इंसर्टेड बिटवीन द प्लेट्स ऑफ अ बैटरी कनेक्टेड कैपेसिटर, अगेन द सेम थिंग, द एनर्जी ऑफ द कैपेसिटर इंक्रीजेस। ओके, फर्स्ट एसर्शन तो यू ऑल विल टेल, यस एसर्शन इज करेक्ट। नाउ रीजन दिया हुआ है, कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर इंक्रीजेस व्हेन डाइलेक्ट्रिक इज इंसर्टेड। अगर रीजन भी ठीक है और रीजन के असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, देखो, और हो गया टाइम सब, एक बार देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को, उसके बाद एक्सप्लेनेशन भी देख लेंगे। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए इन दिस केस, असर्शन तो करेक्ट है, यू ऑल विल टेल असर्शन इज करेक्ट, जस्ट इन द प्रीवियस स्लाइड वी हैड सीन असर्शन इज करेक्ट। व्हेन बैटरी कनेक्टेड कैपेसिटर के अंदर डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट किया जाए तो एनर्जी इंक्रीज होगा, ये ठीक है। अभी ये एनर्जी इंक्रीज होने का कारण क्या है, तो एनर्जी, ठीक है, एनर्जी को यू से लिख लेते हैं, ठीक है, एनर्जी को यू से लिख लेते हैं। सो हाफ सी वी स्क्वायर, इन दिस केस वी विल बी कांस्टेंट, वी विल रिमेन कांस्टेंट, वी कांस्टेंट, ई कांस्टेंट, ठीक है, वी विल बी कांस्टेंट। अब ये सी क्या हो जाएगा, डाइलेक्ट्रिक इंसर्ट करने के बाद सी क्या हो जाएगा, सी प्राइम हो जाएगा के सी। ठीक है, तो यू प्राइम न्यू एनर्जी क्या हो जाएगा, हाफ के सी इंटू वी स्क्वायर। सो
एनर्जी इंक्रीज कर रहे हैं बिकॉज के इज ऑलवेज ग्रेटर देन वन. व्हेन वी पुट डाइलेक्ट्रिक फॉर डाइलेक्ट्रिक, डाइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट इज ऑलवेज ग्रेटर देन वन. सो यू प्राइम एनर्जी तो इंक्रीज होगा. और एनर्जी इंक्रीज किसके वजह से हो रहा है? कैपेसिटेंस इंक्रीज कर रहा है, इसके वजह से एनर्जी इंक्रीज हो रहा है. तो रीजन भी ठीक है, कैपेसिटेंस और कैपेसिटी इंक्रीजेस व्हेन डाइलेक्ट्रिक इज इंसर्टेड. सो रीजन भी ठीक है और रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है assertions का. सो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए. ठीक है, ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में. ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट कर दिया. एक बार ट्राई करो और देखो बताओ क्या होगा. व्हेन अ डाइलेक्ट्रिक स्लैब इज ग्रेजुअली इंसर्टेड बिटवीन द प्लेट्स ऑफ एन आइसोलेटेड पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, द एनर्जी ऑफ सिस्टम डिक्रीजेस, द फोर्स बिटवीन द प्लेट्स डिक्रीजेस. ओके, देख लेते हैं. तो तुम्हारा टाइम बचा है 9 सेकेंड, 8 सेकेंड, 7 सेकेंड, 6 सेकेंड, 5 सेकेंड, 4 सेकेंड, 3 सेकेंड और टिकटॉक टिकटॉक. हो गया तुम्हारा टाइम खत्म, टाइम हो गया खत्म. एक बार देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को. करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी. करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी. तो देख लेते हैं रीजन को. तो पहला सेशन को देखो. When a dielectric slab is gradually inserted between the plates of an isolated parallel plate capacitor. Isolated का मतलब क्या है? या isolated का मतलब क्या है? Isolated का मतलब है, isolated का मतलब है चार्ज चेंज नहीं होगा. अगर यहाँ पे प्लस क्यू, यहाँ पे माइनस क्यू है तो चार्ज विल रिमेन सेम, चार्ज सेम रहेगा, चार्ज चेंज नहीं होगा. द एनर्जी ऑफ द सिस्टम डिक्रीजेस व्हेन वी इंसर्ट डाइलेक्ट्रिक. सो वी आर इंसर्टिंग डाइलेक्ट्रिक हियर. ठीक है, तो चार्ज पहले से ही है, उसके बाद डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट किया, तब क्या होगा एनर्जी, तब क्या होगा? तो ये सिचुएशन तो वही है जो बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दिया उसके बाद डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट किया. ठीक है, बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दिया उसके बाद डाइलेक्ट्रिक को इंसर्ट किया, तो ये तो वही बात है. तो इसके लिए क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी और यस इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाते हैं, डिक्रीज कर देते हैं. इन दैट केस डिक्रीजेस. ओके, हाउ? यू बाय के, राइट. द एनर्जी ऑफ द सिस्टम डिक्रीजेस. इनिशियली क्या होता है, यू क्या होता है, क्यू स्क्वायर बाय टू सी, और यू कैन टेक हाफ सी वी स्क्वायर. एनी वैल्यू यू कैन टेक, एनी फॉर्मूला, हाफ सी वी स्क्वायर आफ्टर पुटिंग डाइलेक्ट्रिक. C becomes, take here prime prime, here prime. So C becomes KC and V becomes V by K. Okay, square. So you will get this one. ठीक है, U by K. Half C V square is U. Half C prime V prime square is the new U, new potential energy. So that one will decrease. अब रीजन को देखते हैं. द फोर्स बिटवीन द प्लेट्स डिक्रीजेस. फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एक स्लाइड में देखा क्या होता है, क्यू स्क्वायर बाय टू एप्सिलॉन जीरो ए. अब देखो इस फोर्स का फॉर्मूला में क्यू तो चेंज नहीं होगा, क्यू चेंज नहीं होगा, क्यू विल रिमेन सेम, ए भी चेंज नहीं होगा. ठीक है, एरिया को इंक्रीज डिक्रीज कुछ भी नहीं कर रहा हूँ. एप्सिलॉन जीरो चेंज हो जाएगा डायलेक्ट्रिक इंसर्ट करने के बाद. एप्सिलॉन जीरो इन प्लेस ऑफ एप्सिलॉन जीरो इट विल बी के एप्सिलॉन जीरो. सो द न्यू फोर्स विल बी एफ बाय के. न्यू फोर्स क्या हो जाएगा, एफ बाय के. ठीक है, न्यू फोर्स हो जाएगा एफ बाय के. सो फोर्स बिटवीन द प्लेट इज डिक्रीजिंग. ठीक है, ये भी सही है. सो एसर्शन सही है, रीजन भी सही है. ठीक है, अब रीजन के एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है. पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला लिखा हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे कि यहाँ पे फोर्स का कुछ टर्म आ रहे हैं पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूले में, फोर्स का कुछ टर्म आ रहे हैं? फोर्स का तो कुछ टर्म नहीं आ रहे. हाफ सी वी स्क्वायर, सी इंक्रीज कर रहे हैं, वी डिक्रीज कर रहे हैं, इसीलिए पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज होगा. और फोर्स, फोर्स के साथ पोटेंशियल एनर्जी का तो कोई यहाँ पे रिलेशन नहीं है. ठीक है, सो द फोर्स बिटवीन द प्लेट डिक्रीजेस, दैट इज द रॉन्ग एक्सप्लेनेशन ऑफ एसर्शन. ओके, सो रीजन एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है. रीजन एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है. ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग चूज करते हैं ऑप्शन बी को. ठीक है, बोथ assertion एंड रीजन आर करेक्ट, बट रीजन इज नॉट अ करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ द assertion. ठीक है, ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में. तो ये लो तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन और ये लो तुम्हारा टाइमर स्टार्ट हो गया. बताओ क्या होगा, एक बार ट्राई कर लो पहले. द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन द प्लेट्स ऑफ अ चार्ज्ड आइसोलेटेड कैपेसिटर डिक्रीजेस व्हेन डाइलेक्ट्रिक फील्स होल स्पेस बिटवीन प्लेट्स.
और रीजन में लिखा है द इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन द प्लेट्स ऑफ ए चार्ज आइसोलेटेड कैपेसिटेंस डिक्रीजेस व्हेन द डायलेक्ट्रिक फील्ड होल्ड स्पेस बिटवीन द प्लेट्स। तो तुम्हारा टाइम बचा है 6 सेकेंड, 5 सेकेंड, 4 सेकेंड, 3 सेकेंड, 2 सेकेंड, 1 सेकेंड और हो गया टाइम खत्म। तो पहले देख लेते हैं करेक्ट ऑप्शन को, उसके बाद एक्सप्लेन भी कर देंगे। तो करेक्ट ऑप्शन है, यहाँ पे भी ऑप्शन ए इज द करेक्ट ऑप्शन, बोथ एसर्शन एंड रीजन आर करेक्ट एंड रीजन इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ द एसर्शन। तो पहले देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन। द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन द प्लेट्स ऑफ ए चार्ज्ड आइसोलेटेड, अगेन आइसोलेटेड चार्ज आइसोलेटेड कैपेसिटर डिक्रीजेस व्हेन डायलेक्ट्रिक फील्स द होल स्पेस बिटवीन प्लेट्स। ओके, अगेन फोर्स का फॉर्मूला क्या है, क्यू स्क्वायर बाय 2 एप्सिलॉन 0 ए। सो डायलेक्ट्रिक इंसर्ट करोगे तो क्या होगा, इन प्लेस ऑफ एप्सिलॉन 0 यहाँ पे के आ जाएगा, के एप्सिलॉन 0। सो ए प्राइम हो जाएगा 1 बाय के इंटू एप। तो ये फोर्स तो डिक्रीज कर रहा है, ठीक है। सो फोर्स बिटवीन द प्लेट्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन द प्लेट डिक्रीजेस, सो एसर्शन सही है। नाउ ये फोर्स का रीजन क्या है, फोर्स का रीजन तो है ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्यू इंटू ई। तो रीजन को देख लेते हैं, द इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन द प्लेट्स ऑफ ए चार्ज आइसोलेटेड कैपेसिटेंस डिक्रीजेस। इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए क्या होता है, ई क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन द प्लेट्स क्या होता है, ड्यू टू टू प्लेट्स क्या होता है, सिग्मा बाय एप्सिलॉन 0। ड्यू टू टू प्लेट्स होता है सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन 0, ड्यू टू वन प्लेट होता है सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन 0। अब यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का जो चेंज ई प्राइम, अगर ई प्राइम को लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, इन प्लेस ऑफ एप्सिलॉन 0 के एप्सिलॉन 0 आ जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा ई बाई के, तो ये भी डिक्रीज कर रहा है। सो इलेक्ट्रिक फील्ड बिटवीन द प्लेट्स आइसोलेटेड कैपेसिटेंस डिक्रीजेस, सो ये भी सही है, रीजन भी सही है, ठीक है। और क्या नाउ ये जो एसर्सन है और रीजन है, रीजन के एसर्सन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, फोर्स का जो फॉर्मूला है वहाँ पे क्या इलेक्ट्रिक फील्ड तो आते हैं और इलेक्ट्रिक फील्ड तो रीजन में लिखा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज करेगा। नाउ इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीजेस इसीलिए तो फोर्स भी डिक्रीज करेगा, राइट ना, इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज कर रहा है इसीलिए तो फोर्स भी डिक्रीज कर रहा है, क्योंकि चार्ज तो चेंज नहीं होगा, चार्ज विल रिमेन सेम बिकॉज इट इज एन आइसोलेटेड कैपेसिटर, चार्ज तो चेंज नहीं होगा। तो फोर्स एंड इलेक्ट्रिक फील्ड ये दोनों के बीच तो रिलेशन है, इलेक्ट्रिक फील्ड डिक्रीज कर रहे हैं इसीलिए फोर्स भी डिक्रीज कर रहे हैं, तो एक्सप्लेनेशन तो सही है, तो रीजन तो एक एसर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो इसीलिए ऑप्शन ए इज द करेक्ट ऑप्शन। ठीक है, समझ में आ गया। तो आई होप तुम सभी बच्चों को समझ में आ गया और आई होप यू हैव एंजॉयड। सो कीप वॉचिंग एंड वी विल अगेन मीट विथ अनदर टॉपिक दैट इज करेंट इलेक्ट्रिसिटी ऑन नेक्स्ट संडे। थैंक यू एवरीवन।